खाना है, मुझे भी दो, मेरे पास पैसे नहीं देंगे। जाओ अपना आइसक्रीम अपना भाई से मांग। बहन उदास मत हो, अभी आइसक्रीम लेके आते हैं। अरे मेरे पास तो पैसे नहीं है। आइडिया, अभी आइसक्रीम बनाते हैं, रुको। यहाँ से भागो, अपना शक्ल मत दिखाओ। ये क्या? जल्दी बनाओ, मुझे भूख लगी है। थोड़ा सा इंतजार करो बहन, अभी बन जाएगा। मेरी प्यारी बहन आ जाओ, आइसक्रीम रेडी है। वाह, बहन खा के बताओ कैसी बनी है। ये तो बहुत स्वादिष्ट